कफ के जो रोग हैं उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। पिया बासा, खांसी कितनी भी भयानक खांसी हो, आपको पूरा लाभ हो जाएगा। 5-7 पत्तियों को कूट करके इसको आप उबाल करके यदि आप काढ़ा बना करके पीते हैं सुबह शाम, तो कितनी भी भयानक खांसी हो, किसी भी तरह की खांसी की परेशानी हो, इससे आपको तुरंत राहत मिलेगा।